ट्रू और फॉल्स बनी, कहानी जिसका सेकेंडरी फंक्शन ट्रू और फॉल्स, इफ इट इज फॉल्स देन करेक्ट इट. कहानी इज अ सेकेंडरी फंक्शन ट्रू और फॉल्स, इफ इट इज फॉल्स देन करेक्ट इट. यस वेरी गुड. Planning is not a secondary function. Planning is a primary function. The सबसे पहला function management process का planning है. Unless and until you will not be doing planning, you can't proceed to the second, third, fourth, and fifth function. Planning is a base of all other functions of management. Like मेरे को किसी building को खड़ा करना है, तो उसके लिए pillar और foundation का strong होना जरूरी है. Similarly, planning का strong होना बहुत जरूरी है, तभी बाकी के functions successful होंगे. So in order to have all other functions to be successful, we need to have a solid and strong planning. What is being done? What is the first step in planning? What is the first step in planning, Ruchika? What is the first step in planning? It will take setting objectives. Then one day when I started this chapter, I told you the difference between goals and objective. What is the difference between goal and objective? For a layman, goal or objective same ho sakte hain, aim bhi same ho sakta hai. But for my commerce students, both are different. How? Goal and objective mein kya difference? If I say I want to increase my sale in the coming year or in the coming month, is it my goal or objective? क्योंकि एब्सोल्यूट टर्म्स में नहीं है, सेल एक रुपए से भी बढ़ गई तो बढ़ गई ना. यू हैव नॉट कन्वर्टेड दैट इन न्यूमेरिकल टर्म्स. अगर मैं ये बोलती हूँ आई हैव टू इंक्रीज माय सेल विद 5%, आई हैव टू इंक्रीज माय सेल्स विद, मान ला है रुपीस में आ गया, न्यूमेरिकल टर्म्स में आ गया, तो ऑब्जेक्टिव. व्हेन यू ट्रांसलेट योर गोल इनटू न्यूमेरिकल टर्म्स, इट बिकम्स अ ऑब्जेक्टिव. सिर्फ ये कह देना इंक्रीज करना है या डिक्रीज करना है एब्सोल्यूट और वेग टर्म है, ठीक है, एब्सोल्यूट टर्म नहीं है, नॉन क्लैरिटी हियर, सो इट विल बी योर गोल. सो दिस पॉइंट शुड बी क्लियर इन योर माइंड. देन यस्टरडे वी डिड द डेफिनेशन एज वेल एज पॉइंट्स ऑफ इंपॉर्टेंस. एनी टू पॉइंट्स ऑफ इंपॉर्टेंस, चल दो एनी टू पॉइंट्स ऑफ इंपॉर्टेंस बुक से देखो. ओके, helps to achieve objectives. How? Helps to achieve objective. Explanation में क्या लिखोगे? Helps to achieve objectives. How will you explain it? Yes, anyone? Viva में आप ही ने बोलना, मैंने कभी कभार पास बैठते हैं कभी नहीं बैठते. ठीक है, helps to achieve objective. वैसे तो इसने कोई पॉइंट ही नहीं बनाया इंपॉर्टेंस में helps to achieve. इसने पहला पॉइंट बनाया है planning provides direction. Planning provides direction. What is the meaning of direction? Under planning, it is being told what is to be done and how it is to be done. When you are telling your employees how it is being done, it means you are giving the instructions. You are telling them the procedure. You are telling them the steps. What steps they need to carry. What steps they need to adopt. What steps they need to follow. It means the planning हमारे employees को काम करने का ढंग समझाती है, सिखलाती है. और जब हमारे एम्प्लॉइज को अच्छी डायरेक्शन मिलती है, डेफिनेटली हमारे ऑब्जेक्टिव्स क्या हो जाते हैं, अचीव हो जाते हैं. राइट, तो ऑब्जेक्टिव्स की अचीवमेंट के बारे में आप इसी पॉइंट में, डायरेक्शन के पॉइंट में लिख सकते हैं. तो कुछ नया अगर है तो दैट आई, मेरे को लगता है कल मैंने ऐसे ही करवाया था, देन आई थॉट कि आई शुड टेल यू द हाइलाइटिंग लाइंस फ्रॉम ईच पैराग्राफ, जिसके ऊपर क्वेश्चन बन सकते. सो दैट्स व्हाई आई एम रीडिंग वर्ड टू वर्ड नाउ बाय स्टेटिंग इन एडवांस हाउ वर्ड वर्ड आई एम. By stating in advance how work is to be done is showing which point of importance of work. By stating how the work is to be done is one of the point of importance, name it. That is what? It provides direction. जब how की बात आएगी काम को कैसे करना है, जैसे मेरा कोरियोग्राफर मूवी के स्टार्स को बताते हैं कैसे स्टेप्स लेने हैं डांस के, डायरेक्टर बताता है how to speak the dialogue. It means की वो डायरेक्शन देते हैं how they have to express their emotions, etc. So they give the direction to the stars. Movie के stars को वो डायरेक्शन दे रहे हैं. Similarly, मेरा मैनेजर अपने employees को बताता है कि कौन सा काम कैसे करना है. So whenever the how question comes into scene, that is a point of direction. How word को underline कर लो, जिनके पास book है जिनके पास नहीं है घर जाके पढ़ ले. Planning ensures
that goals or objectives are clearly stated so that they act as a guide for deciding what action should be taken and in which direction. कैसा प्लानिंग में हम इस बात की श्योरिटी लेते हैं कि हर बंदे को ये समझ आ जाए कि अचीव क्या करना है. जब मेरे हर एम्प्लॉय को इस बात की क्लैरिटी है कि व्हाट आर आवर ऑब्जेक्टिव्स, दे कैन इजीली गेट द डायरेक्शन. जब उन्हें ये ही नहीं पता क्या अचीव करना है, हाउ कैन दे कम टू नो दैट हाउ द वर्क इज टू बी परफॉर्म. पहले ये तो पता हो करना क्या है, फिर उसे कैसे करना है, दैट बिकम्स इंपॉर्टेंट. ठीक है, तो प्लानिंग में हम उन्हें ऑब्जेक्टिव्स क्लियरली बताते हैं, फिर उन्हें बताते हैं कि उन ऑब्जेक्टिव्स को कैसे कैसे अचीव करना है, व्हाट एक्टिविटीज दे हैव टू अंडरटेक, सो व्हाट एंड हाउ बोथ आर टू बी सेटल्ड हियर. देन इफ देयर इज नो प्लानिंग, एम्प्लॉइज वुड बी वर्किंग इन डिफरेंट डायरेक्शन. मैं पंजाबी में हमेशा कहावत बोलती हूँ, अपनी डबरी अपना राह, अपनी खिचड़ी अलग अलग पकाना. ठीक है, अगर डायरेक्शन नहीं है, मतलब प्लानिंग नहीं है, तो एवरीबॉडी विल बी मूविंग इन डिफरेंट डायरेक्शन. कल मैंने बोला था एक राइट को जाएगा, दूसरा लेफ्ट को, एक फॉरवर्ड जाएगा, दूसरा बैकवर्ड. ठीक है, तो चार अलग अलग डायरेक्शंस दे विल बी अडॉप्टिंग, व्हिच विल बी क्रिएटिंग क्योस इन द ऑर्गेनाइजेशन. इट मींस कि नोबडी इज वर्किंग फॉर द कोऑर्डिनेशन, नोबडी इज वर्किंग फॉर द अचीवमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स. हमारे जो ऑर्गेनाइजेशन के गोल है वो तो साइड पे रह जाएंगे, तो बेटर है कि हम उन्हें डायरेक्शन दें. इट इज ऑल इज पॉसिबल विद द हेल्प ऑफ प्लानिंग. एग्जाम्पल जो है देयर आई एम रीडिंग, बिकॉज़ एग्जाम्पल पे वो क्वेश्चन बना सकता है. फॉर एग्जाम्पल, द टॉप मैनेजमेंट अंडरटेक्स प्लानिंग फॉर द ऑर्गेनाइजेशन एज अ होल. हु टेक्स प्लानिंग फॉर द ऑर्गेनाइजेशन एज अ होल? व्हिच लेवल? टॉप लेवल मैनेजमेंट, राइट. मिडिल लेवल मैनेजमेंट डज द डिपार्टमेंटल प्लानिंग, लाइक जो मेरा सेल्स मैनेजर है वो अपनी टीम को बताएगा, जो मेरा मार्केटिंग मैनेजर है वो अपनी टीम को बताएगा, एटसेट्रा एटसेट्रा. डिपार्टमेंट्स लेवल पे जो प्लानिंग होगी वो मिडिल लेवल प्लानिंग होगी, और लोएस्ट लेवल, हाँ जी, कितने हैं आपके? जो मैं पॉइंट बोल रही हूँ ना वो पॉइंट है, प्लानिंग इज रिक्वायर्ड एट ऑल लेवल्स. ठीक है, टॉप लेवल पे भी प्लानिंग होनी है, मिडिल पे भी होनी है, और लोअर लेवल पे भी प्लानिंग होनी है. वो फीचर में आएगा, तो भाई का राइट. सेकंड पॉइंट था इंपॉर्टेंस का, इट रिड्यूसेस द रिस्क ऑफ अनसर्टेनिटी. हु विल एक्सप्लेन इट? बस यू थिंक, इट रिड्यूसेस द रिस्क ऑफ अनसर्टेनिटी. अनसर्टेनिटी इज कल भी मैंने बात शुरू करी कि प्लानिंग इज मेंट फॉर द फ्यूचर एंड फ्यूचर इज ऑलवेज अनसर्टेन. क्या इस अनसर्टेनिटी को कुछ लेवल तक या कुछ डिग्री तक मैं रिड्यूस कर सकती हूँ? यस आई कैन, इफ आई प्लान, इफ आई प्रिडिक्ट, इफ आई फोरकास्ट. फोरकास्ट का मतलब भविष्यवाणी करनी, लेकिन भविष्यवाणी तो ज्योतिषों की भी कई बार गलत साबित हो जाती है, हमारी भी हो सकती है, बट वी शुड डू. हमें फोरकास्ट करना, और फोरकास्ट करने के लिए वी विल बी टेकिंग द, और वी विल बी वॉचिंग द ट्रेंड ऑफ पास्ट. पास्ट में जो हुआ था आई अस्यूम कि फ्यूचर में भी वही होगा. सो दैट इज ओनली पॉसिबल विद द हेल्प ऑफ प्लानिंग, बट इफ यू आर नॉट डूइंग एनी प्लानिंग, हाउ यू कैन ओवरकम द अनसर्टेनिटीज? ठीक है, अनसर्टेनिटीज को फेस करने के लिए आपको कुछ ना कुछ असम्पशंस लेनी पड़ेगी, कुछ ना कुछ प्रेडिक्शन करके रखनी पड़ेगी, देन ओनली यू विल बी एबल टू फेस दैट अनसर्टेन सिचुएशन. जो उसने लिखा है वो देखो, प्लानिंग इज एन एक्टिविटी व्हिच एनेबल्स अ मैनेजर to look ahead and anticipate change. वो question कैसे बनाएगा? It is an activity which enables a manager to look ahead. Planning enables a manager to look ahead. Planning हमें सिखाती है आगे देखो, आगे चलो, and anticipate changes. और anticipate का मतलब estimate the changes. देखो आने वाले time में कौन सी changes होने वाली है. So he will be writing it. It is an activity which makes a manager or which asks the manager to look ahead and anticipate change. Name that activity. ठीक है, अगेन ही कैन पिक दिस फर्स्ट लाइन. एंड अगर ऐसे नहीं पूछता तो वो ऐसे पूछेगा, प्लानिंग इज एन एक्टिविटी विच मेक्स द मैनेजर टू वर्क अहेड एंड एंटीसिपेट चेंज. विच पॉइंट ऑफ इंपॉर्टेंस इज रेफर्ड हियर? विच पॉइंट ऑफ इंपॉर्टेंस इज रेफर्ड हियर? जब फ्यूचर के बारे में सोचना है तो डेफिनेटली फ्यूचर की अनसर्टेनिटीज को फेस करना है, तो आपने इसका हेडिंग लिखना है. It reduces the risk of uncertainty. By deciding in advance the task to be performed, planning shows the way to deal with the changes in uncertainty. क्योंकि planning में हम ये फैसला करते हैं हमें क्या करना है. हम साथ में ये बोलते हैं कि अगर ये वाली situation
यूज करेंगे, अगर इसके ऑपोजिट सिचुएशन आएगी तो प्लान बी यूज करेंगे. इट मींस कि प्लानिंग प्रिपेयर्स अस टू फेस अनसर्टेन सिचुएशन. ठीक है, प्लानिंग में सिर्फ एक सॉल्यूशन के साथ काम नहीं चलता, प्लानिंग में आपके पास ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशंस होते हैं. ठीक है, और उन ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशंस को हम लोग डिफरेंट सिचुएशंस में यूज करना अपने एम्प्लॉइज को सिखाते हैं. हाउ दैट प्लान्स आर टू बी यूज्ड, हाउ दैट सिचुएशंस आर टू बी फेस, दैट इज बीइंग डन अंडर व्हाट प्लानिंग. अगली लाइन भी बहुत अच्छी लिखी है, चेंजेस और इवेंट्स कांट बी एलिमिनेटेड. जो होने वाला है वो तो हम रोक नहीं सकते, ठीक है, बिकॉज फ्यूचर इज अनसर्टेन, बट दे कैन बी एंटीसिपेटेड. हम उसके बारे में एस्टीमेट लगा सकते हैं. And managerial responses to them can be developed. अगर हम लोगों ने estimate लगा लिया कि COVID-19 में मेरी sale अगर 10% बढ़ेगी तो मैं इतना research and development में खर्च करूंगी, अगर 7% बढ़ेगी तो मैं इतना research and development में खर्च करूंगी, और अगर 2% बढ़ेगी तो मैं इतना research and development में खर्च करूंगी. इसकी मैंने 3 plans बना लिए. I can anticipate the changes and accordingly I will be working on plans. So this all is being done under planning. Whereby we try our best to reduce the risk of uncertainty. ये नहीं है कि हाथ पे हाथ रख के बैठेंगे और बोलेंगे हाँ ये हो गया, इसके बारे में तो मेरे पास कोई प्लान ही नहीं. आपने हर तरह से अपने आप को तैयार करके रखना है. बिजनेस हाई और पेसिमिज्म पे नहीं चलता, बिजनेस में आपको ऑप्टिमिस्टिक होना पड़ेगा, ऑप्टिमिज्म दिखाना पड़ेगा, तभी बिजनेस सर्वाइव करेगा फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम. एंड दिस ऑल इज पॉसिबल विद द हेल्प ऑफ प्लान. ईच एंड एवरी लाइन आई रेट I told you the meaning. Now it's your turn to learn, to retain. आप भी हर लाइन के ऊपर क्वेश्चन अपने दिमाग में सोच के रखो कि अगर वो ऐसा पूछता तो मेरे को कैसे आंसर करूं. Means each and every line you need to crank in order to get 100 on 100, 40 on 40 from your MCQ paper. ठीक है, NCERT मतलब पूरी लर्न करनी है. NCERT में से ही क्वेश्चन आने हैं, कहीं बाहर से नहीं आने. जिन्होंने प्राइवेट ऑथर्स की बुक्स ली है, this is my request to them, do read first NCERT. ठीक है, एनसीईआरटी के बाहर ना आज तक कभी पेपर आया है, बिजनेस स्टडीज का ना आया. तो इन एनी वे ही में आस्क द क्वेश्चन. कल भी बात डिस्कस करी थी, इट रिड्यूसेस ओवरलैपिंग एंड वेस्टफुल एक्टिविटीज. इट रिड्यूसेस ओवरलैपिंग एंड वेस्टफुल एक्टिविटीज. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ओवरलैपिंग ऑफ एक्टिविटीज? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ओवरलैपिंग ऑफ द एक्टिविटीज? यस स्टूडेंट्स, नो रेपिटिशन, नॉन ओवरलैपिंग होनी चाहिए. ओवरलैपिंग मीन्स एक काम को मिस्टर ए भी कर रहा है, बी भी कर रहा है. एंड वेस्टफुल एक्टिविटीज, प्लानिंग रिड्यूस इट. वेस्टफुल एक्टिविटीज नहीं होगी, ओवरलैपिंग नहीं होगी. हाउ कम, हाउ कम? यू टेल, इफ एवरीबॉडी इज क्लियर व्हाट इज देयर ड्यूटी एंड व्हाट दे आर सपोज टू डू. हर बंदे को, अगर मेरी ऑर्गेनाइजेशन में 50 वर्कर्स हैं तो 50 के 50 बंदों को पता उन्होंने क्या करना है, मंडे क्या करना है, ट्यूसडे क्या करना है, पूरे वीक का उन्हें वर्क बता दिया गया. नो ओवरलैपिंग ऑफ एक्टिविटीज, हर बंदा अपना ही अलॉटेड काम करेगा जो उसे एलोकेट हुआ है. वेस्टफुल एक्टिविटीज तो बिल्कुल नहीं होंगी, क्योंकि मेरा हर बंदा ट्रेंड है, मैंने इस तरह से प्लानिंग करी है, जो बंदा जिसमें ट्रेंड है मैंने उसे वही काम करने को दिया है. इट मीन्स कि ना टाइम वेस्ट होगा, ना रिसोर्सेस वेस्ट होंगे, ना ही किसी को काम करते हुए इंजरी होगी. इवन बिफोर एलोकेटिंग द वर्क आई जस्ट ट्रेन माई वर्कर्स एंड फॉर दैट आई डू द प्लानिंग. ठीक है, कभी ये हुआ कि 10th के इमीडिएटली बाद प्लस टू में बच्चे आ जाए? नहीं, सीबीएसई ने एक 11th क्लास भी रखी है, उसमें पास करोगे तभी 12th में आओगे. सो दिस इज व्हाट दे प्लान्ड अकॉर्डिंगली, राइट? तो हम लोगों ने भी अपने वर्कर्स को पहले उन एक्टिविटीज के लिए तैयार करना है, ताकि किसी को किसी तरह की कोई कंफ्यूजन ना हो, और हमारा कोई भी रिसोर्स वेस्ट ना हो, हमारा टाइम वेस्ट ना हो, हमारी मनी वेस्ट ना हो, हमारा रॉ मटेरियल वेस्ट ना हो. देखो उसने क्या लिखा, प्लानिंग सर्व्स एज अ बेसिस ऑफ coordinating the activities and efforts of different divisions, departments and individuals. Had it been a sole proprietorship, तो क्या वहां पे different departments होते, different divisions होती? वहां पे तो एक single person होता और साथ में उसका attendant होता. So whatever line he is writing as an explanation, very first line of the third point, whereby he is referring the case of public limited company. कहता हमेशा हमारे लिए problem रहती है कि public limited company में different departments हैं, different divisions. What is the difference between department and divisions? Who will tell? What is the difference between department and divisions? मैं पहले स्कूल की एग्जाम्पल देती हूँ. प्लस टू का मेडिकल का सेक्शन, नॉन मेडिकल का सेक्शन और कॉमर्स का सेक्शन डिवीजन है.
ठीक है, डिपार्टमेंट इंग्लिश डिपार्टमेंट है, मैथ्स डिपार्टमेंट है, सोशल साइंस डिपार्टमेंट है, कॉमर्स डिपार्टमेंट है, एंड सो ऑन। अब आप बताओ कंपनी में डिपार्टमेंट और डिवीजन क्या है, यू टेल एनी एग्जाम्पल फ्रॉम योर साइड, योर पार्टिसिपेशन इज ऑलवेज रिक्वायर्ड एंड मस्ट इन द क्लास। What is the meaning of department and division? Every company, every large scale company, yes, बोलो। उसे बोलेंगे sales department या marketing department, बिल्कुल ठीक। Production department, purchase department और division होगी। मान लो आप पांच तरह का product बना रहे हो, एक cosmetic division है आपकी, एक footwear division है, एक jewelry division है, एक pharmaceutical division है, and so on. That is division. When you are manufacturing multiple products, तो वो आपकी divisions हैं। जब आपकी डिफरेंट एक्टिविटीज को करने के लिए आपने अलग से डिपार्टमेंटल हेड बनाए हैं तो वो आपके डिपार्टमेंट। आप कहते हैं डिपार्टमेंट भी हैं, डिवीजन्स भी हैं, उनमें काम करने वाले इंडिविजुअल भी हैं। इन सब में कोऑर्डिनेशन का होना बहुत जरूरी है। मैं सबको पता होना चाहिए उनकी ड्यूटी क्या है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। अगर ये पता होगा तो कभी भी ओवरलैपिंग ऑफ एक्टिविटी नहीं होगी। मीन्स जो काम सेल्स मैनेजर का है वो वही कर रहा है, जो काम परचेस मैनेजर का है वो वही करेगा। देयर इज नो कंफ्यूजन इन देयर माइंड, ठीक है। दे आर वेरी मच क्लियर अबाउट देयर ड्यूटीज, दे आर वेरी मच क्लियर अबाउट देयर रिस्पॉन्सिबिलिटीज। व्हाट एल्स इज राइटिंग, इट हेल्प्स इन, जब आपने सारे डिपार्टमेंट, सारे डिविजन्स और इंडिविजुअल्स में कोऑर्डिनेशन कर लिया तो कंफ्यूजन दूर हो जाती है, किसी को भी किसी तरह की कोई मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं रहती। सिंस प्लानिंग इंश्योर्स क्लैरिटी इन थॉट एंड एक्शन, हम उनसे पूछ भी लेते हैं सब कुछ क्लियर है, आपको पता चल गया आपकी क्या ड्यूटी है। अगर मैंने क्लास में 8 मॉनिटर्स बनाए हैं तो 8 के 8 मॉनिटर्स को अपनी ड्यूटी पता है ना। वी आस्क दिस इज योर ड्यूटी, आई टोल्ड यू, इज देयर एनी कंफ्यूजन, तो सेम वी डू अंडर व्हाट प्लानिंग, वी आस्क देम, वी जस्ट मेक श्योर कि उन सबको अपने काम के बारे में क्लैरिटी हो जाए ताकि मेरा सारा सिस्टम स्मूथली विदाउट एनी इंटरप्शन चलता रहे। यूजलेस एंड रिडंडेंट, रिडंडेंट मतलब विच आर नॉट गिविंग एनी आउटकम, जो बेकार सी एक्टिविटीज है। कॉरिडोर में आते हुए अपने फ्रेंड के साथ 15 मिनट खड़े हो गए और गप्पे हांक ली, वो क्या है, रिडंडेंट एक्टिविटी है। सीसीटीवी कैमरास लगे हैं, वंस दे आर हैविंग अ फियर कि बॉस अपने कैबिन में बैठ के हमें देख रहा है तो डेफिनेटली वो कभी भी खड़े होकर बात नहीं करेंगे, वो ऐसा कॉर्नर ढूंढेंगे जहां पे सीसीटीवी नहीं है। यू आर गेटिंग मी, सो दिस इज व्हाट वी कॉल रिडंडेंट एक्टिविटी। यूजलेस और रिडंडेंट एक्टिविटीज आर ऑलवेज मिनिमाइज्ड एंड एलिमिनेटेड विद द हेल्प ऑफ प्लानिंग बिकॉज हियर बाय एवरीथिंग इज बीइंग क्लैरिफाइड टू देम। और हमने मीटिंग में कह भी दिया, अगर हम लोगों ने आसपास कहीं देख लिया बिना किसी वजह आप इकट्ठे खड़े और बातें कर रहे हो तो यू विल बी फाइंड, आपकी हाफ डे की सैलरी डिडक्ट हो जाएगी। जब इस तरह का डर माइंड में होगा तो डेफिनेटली कोई भी यूजलेस एक्टिविटी हमारी ऑर्गेनाइजेशन में नहीं होगी, स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन होगा, एंड दिस इज बीइंग डन विद द हेल्प ऑफ प्लान, राइट। इट इज इजियर टू डिटेक्ट इनएफिशिएंसीज एंड टेक करेक्टिव मेजर्स टू डील विद देम। जब ऐसा होगा और स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन होगा तो हम इन एफिशिएंसीज को रिमूव करेंगे, जो भी गलत एक्टिविटीज मेरी ऑर्गेनाइजेशन में हो गई हैं वो खुद ब खुद बंद हो जाएंगे। क्योंकि इम्प्लॉयज बोलते हैं ना कि ह्यूमन बीइंग्स को जब तक डंडे का डर नहीं रहता तब तक वो काम अच्छी ढंग से नहीं करता, तो सेम इज गोइंग टू बी हियर। इफ यू आर स्ट्रिक्ट विद देम डेफिनेटली दे विल बी डूइंग देयर वर्क विद प्रॉपर एफिशिएंसी, एंड दिस इज पॉसिबल विद द हेल्प ऑफ प्लानिंग। प्लानिंग रिड्यूसेस ओवरलैपिंग एंड वेस्टफुल एक्टिविटीज। Then planning promotes innovative ideas. What is the meaning of innovative ideas? Something which was not in existence earlier. Innovation का मतलब क्या होता है? जो पहली बार existence में आया, जो पहली बार किसी ने क्या किया? Create किया या innovate किया? Can planning being done by a single person? For planning we sit in team. ठीक है? जब टीम में 10-12 बंदे बैठेंगे, हर बंदे से उसकी सजेशन मांगी जाएगी तो दे विल बी गिविंग द न्यू आइडियाज विच विल बी लीडिंग टू इनोवेशन, विच विल बी लीडिंग टू क्रिएटिव आइडियाज, एंड दिस इज पॉसिबल अगेन। और उन क्रिएटिव आइडिया, बंडल ऑफ क्रिएटिव आइडियाज में से किसी एक बेस्ट को चूज करना हमारे लिए पॉसिबल है ना, तो वी विल बी चूजिंग और अप्लाइंग द बेस्ट ऑल्टरनेटिव बींग सजेस्टेड वन ऑफ आर एम्प्लॉय। सो दिस इज पॉसिबल अगेन विद द हेल्प ऑफ प्लानिंग। अगेन आई विल रीड व्हाट ही इज राइटिंग, 5 लाइंस ही रोट इन योर बुक, लेट्स सी। Since planning is the second function of management, correct? No. Planning is the first function. उसने ये लाइन लिखी है। New ideas can take the shape of concrete plans. Concrete मतलब solid plans. ठीक है, जैसे सड़क बनाने के लिए कंक्रीट चाहिए होती है, बजरी जिसे बोलते हैं, उसी तरह से एक सॉलिड प्लान बनाने के लिए हमें बाकी लोगों से सुजेशन लेनी पड़ती है। ठीक है, सॉलिड प्लान हमारा तभी बनता है
It is the most challenging activity for the management as it guides all future actions leading to growth and prosperity of the business. कहता है ये बहुत जरूरी है कि हम अकेले कोई भी फैसला ना ले, हम ग्रुप में बैठे और सबसे सजेशंस मांगे, उनके आइडियाज को कलेक्ट करके ही हम कोई फाइनल डिसीजन ले, और वो जो फाइनल डिसीजन लिया जाएगा वो मेरी ग्रोथ और प्रोस्पेरिटी के लिए असेंशियल, एंड दिस इज अगेन गोइंग टू हैपन विद द हेल्प ऑफ प्लानिंग। ठीक है, प्लानिंग में हम हमेशा टीम में रह के डिसीजन लेते हैं। प्लानिंग ऑलवेज स्ट्रेस टू सेट द ऑब्जेक्टिव टू सिट इन द टीम। बिफोर सेटिंग द ऑब्जेक्टिव यू जस्ट डिस्कस विद द टीम मेंबर्स एंड देन यू फाइनलाइज दैट ऑब्जेक्टिव। So this is what we call, it brings innovative ideas into existence. It facilitates decision making. How come? It facilitates decision making. What is the meaning of decision making, students? What is the meaning of decision making? Yes, एक काम को करने के बहुत सारे ढंग हो सकते हैं, लेकिन बेस्ट तो एक ही होगा। बेस्ट तो कभी एक से ज्यादा नहीं होते। तो जब आप बेस्ट को सेलेक्ट करते हो, इट मींस कि आप डिसीजन ले रहे हो। ठीक है, तो प्लानिंग हेल्प्स टू सेलेक्ट द बेस्ट फ्रॉम द अवेलेबल कोर्सेज ऑफ एक्शन। एक काम को करने के बहुत सारे ढंग हैं, लेकिन आपने उसमें से बेस्ट को जब सेलेक्ट कर लिया तो वो आपका डिसीजन हो जाता है फाइनल, एंड दिस इज बीइंग पॉसिबल विद द हेल्प ऑफ प्लानिंग। फिर भी देखते हैं उसने क्या लिखा है। घुमा फिरा के मेरी वाली एक्सप्लेनेशन ही लिखी है, बट ही यूज अ डिफरेंट टर्मिनोलॉजी, राइट। Planning helps the manager to look into future and make a choice from amongst various alternative courses of action. एक काम को करने के बहुत सारे ढंग हैं और उसमें से आपने बेस्ट सेलेक्ट करना है। Manager has to evaluate each alternative. हर alternative course of action का positive और negative देखो। जिसके negative ज्यादा होंगे, positive कम होंगे, उसे reject कर दो। जिसके positive ज्यादा होंगे, negative कम होंगे, उसे apply करो, उसे implement करो। कभी tie भी तो हो सकती है कि दो प्रपोजल ऐसे हैं जिनके पॉजिटिव और नेगेटिव नंबर सेम है, देन व्हाट टू डू। फिर वोटिंग करवा लो, आपस में बैठ के डिसाइड करो। ठीक है, जब क्विज वगैरह होता है तब तो बजर राउंड हो जाता है, तो यहाँ पे टाई वाले प्रपोजल्स को कैसे करेंगे। पुराना ट्रेंड देख लो, ये देख लो कि आपके कॉम्पिटिटर ने कौन सा मेथड अडॉप्ट किया है। ठीक है, प्रैक्टिकली कौन सा ज्यादा पॉसिबल या फिजिबल है, देन यू विल बी गोइंग विद दैट। प्लानिंग इनवॉल्व्स सेटिंग टारगेट्स एंड प्रेडिक्टिंग फ्यूचर कंडीशंस, thus helping in taking rational decision. आपको पता है जो सोच समझ के लिया गया फैसला हमेशा सही साबित होता है, बजाय इसके कि आप रैंडमली और ब्लाइंडली कोई भी डिसीजन लेते हैं। तो प्लानिंग में हर डिसीजन कैसे लिया जाता है, रैशनली। रैशनली मीन्स बहुत समझदारी से, यू यूज योर IQ, यू इट इज एन, आगे जाके मैं फीचर करवाऊंगी, तो प्लानिंग इज एन इंटेलेक्चुअल एक्टिविटी। एक अनपढ़ बंदा जो प्लानिंग करता है और एक जो पढ़ा लिखा बंदा प्लानिंग करेगा, दोनों में डिफरेंस होगा, और डिफरेंस IQ लेवल का ही होगा। पढ़ा लिखा बंदा सारे प्रोज एंड कॉन्स देखेगा, ठीक है, अनपढ़ बंदा भी एक्सपीरियंस हो सकता है, लेकिन उसमें फिर भी कोई ना कोई उसकी प्लानिंग में कमी रह जाए, दिस इज द डेड श्योर। एक इलिटरेट पर्सन प्लानिंग कर रहा है, दूसरा लिटरेट पर्सन प्लानिंग कर रहा है, डिफरेंस तो होगा। ठीक है, सो दिस इज गोइंग टू हैपन इफ यू आर डूइंग प्लानिंग एंड इफ यू आर नॉट डूइंग प्लानिंग। इफ यू आर डूइंग प्लानिंग योर डिसीजंस विल 100% फूल प्रूफ। बहुत रेयर सर्कमस्टेंसेस होगी कि आपकी प्लानिंग फेल हो जाएगी, अदरवाइज प्लानिंग ऑलवेज गिव्स द बेस्ट रिजल्ट। ठीक है, जो सब्जेक्ट वीक है अगर उसे ज्यादा टाइम दोगे तो डेफिनेटली उसमें फाइनल स्कोर अच्छा ही आएगा ना, लेकिन अगर उसे स्किप ही करते जाओगे मींस उसके बारे में प्लानिंग नहीं करोगे, ये तो मेरा फेवरेट सब्जेक्ट नहीं है, मेरा इसमें इंटरेस्ट नहीं है, मेरे को समझ नहीं आ रहा, देन यू विल लैग बिहाइंड। अल्टीमेटली उसमें स्कोर कम ही आएगा, पर बेटर है टाइम रहते हुए उसके बारे में प्लानिंग कर लो और उसे इम्प्रूव करो। ठीक है, और साथ साथ अपने सॉलिड और स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स को भी मेंटेन रखो। आई एम टॉकिंग अबाउट स्टूडेंट लाइफ एंड सेम इज विद माई ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, आपने सोच समझ के मिलजुल के बैठ के डिसीजन लेना है। सो प्लानिंग हेल्प्स टू टेक द रैशनल डिसीजन, मीन समझदारी से डिसीजन लिए जाते हैं और वो हमेशा सही ही साबित होते हैं। कल एक बात करी थी, कंट्रोलिंग इज ब्लाइंड विदाउट प्लानिंग। इफ द कंट्रोलिंग इज लुकिंग बैकवर्ड देन प्लानिंग इज लुकिंग फॉरवर्ड। दोनों का आपस में रिलेशन है। अगर प्लानिंग नहीं होगी तो कैन यू डू द कंट्रोलिंग, आंसर यस और नो। If there is no planning, can you do the controlling? क्योंकि controlling में मैंने check ही ये करना है कि जो मैंने plan किया था क्या वो achieve हुआ है कि नहीं। मैंने planning किस चीज की करी है, 5% से sale बढ़ानी है। साल बीता, मैंने देखा 4.5% से sale बढ़ी या 4% से sale बढ़ी, acceptable, 1% इधर उधर हो सकता। लेकिन अगर आपकी sale 2% से बढ़ी और आपने plan किया था 5% से बढ़नी चाहिए, then you will find the causes and that you are going to check under what controlling। So, कंट्रोलिंग को बेस कौन देता है, प्लानिंग।
इफ देयर इज नो प्लानिंग वी कांट कंट्रोल, ठीक है, हम कुछ भी कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। तो उसने अच्छा पॉइंट बनाया, प्लानिंग गिव्स द और सेट्स द स्टैंडर्ड्स फॉर कंट्रोल। और कंट्रोलिंग के बारे में कल भी मैंने एक लाइन डिस्कस करी थी, कंट्रोलिंग इज द पोस्टमार्टम ऑफ पास्ट इवेंट्स, जो हो चुका है उसे चेक करना है। कंट्रोलिंग इज ऑलवेज लुकिंग बैकवर्ड, जो हो चुका है उसे देखो कैसे हुआ, ठीक हुआ कि नहीं, मतलब उसकी चेकिंग करनी है। एंड प्लानिंग इज ऑलवेज लुकिंग फॉरवर्ड बिकॉज इट इज मेंट फॉर फ्यूचर, राइट। व्हाट ही इज राइटिंग इन योर बुक, प्लानिंग इनवॉल्व सेटिंग ऑफ गोल्स, क्लियर, प्लानिंग इनवॉल्व सेटिंग ऑफ डैश गोल्स या ऑब्जेक्टिव्स, दोनों ठीक होगा। द एंटायर मैनेजेरियल प्रोसेस इज कंसर्न्ड विद एकम्प्लिशिंग प्री डिटरमिंड गोल्स थ्रू प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग। पांचों के पांचों फंक्शन अडॉप्ट करके आप उन गोल्स को अचीव करने की कोशिश करते हो। प्लानिंग में हम गोल्स और स्टैंडर्ड्स को फिक्स करते हैं और कंट्रोलिंग में हम उसका कंपैरिजन करते हैं। अगर कोई डेविएशन होगी, इफ द स्टैंडर्ड्स आर नॉट मैचिंग विद द एक्चुअल परफॉर्मेंस, देन वी विल फाइंड द कॉसेस, ताकि फ्यूचर में वो गलतियां दोबारा ना हो, ताकि फ्यूचर में वो डेफिशिएंसीज दोबारा ना हो। सो दिस इज गोइंग टू बी पॉसिबल ओनली विद द हेल्प ऑफ प्लानिंग। सो हियर लाइज द इंपॉर्टेंस ऑफ प्लान। सो आई जस्ट रिपीटेड द कॉन्सेप्ट्स, आई जस्ट गोन थ्रू द एक्सप्लेनेशन गिवन इन योर बुक, सो दैट इट विल बी इजी फॉर यू व्हेन यू विल लर्न द कॉन्सेप्ट, ठीक है, आपको पता चल जाए किस तरह से वो क्वेश्चन, बिकॉज इट इज गोइंग टू बी न्यू फॉर अस ऑल्सो। अगर आपके लिए नया है कॉन्सेप्ट तो हमारे लिए भी नया है, पहली बार एक फुल फ्रेश पेपर एमसीक्यू का आना, ठीक है। सो वी वॉन्ट कि हमारा अच्छा स्कोर आए और आपकी अच्छी प्रेपरेशन हो। फॉर दैट यू हैव टू रीड द कॉन्सेप्ट ऑन योर ओन, यू हैव टू रिटेन द कॉन्सेप्ट, देन ओनली यू विल बी एबल टू गिव योर बेस्ट इन द पेपर, राइट। दिस इज एनफ फॉर टुडे, बाकी कल करेंगे। वेट फॉर द बेल।